बैगन। समझ रहे हो? समझ रहे हो? इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। तो रुको जरा, सब्र करो। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। गाड़ी स्टार्ट कर। चलो। नहीं। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? बाप रे! अमेरिका क्या कहता था? क्या हो तुम? आज हम कहते तू क्या है बे? हमें खाओ माँ कसम।